हाथी दुनिया की सबसे बुद्धिमान प्रजातियों में से एक है। 5 किलोग्राम से अधिक वजन का हाथी का मस्तिष्क दिमाग किसी भी स्थलीय जानवर की तुलना में बड़ा होता है। हालांकि सबसे बड़े आकार की व्हेल के शरीर का वजन एक प्रारूपिक हाथी की तुलना में 20 गुना अधिक होता है, व्हेल के मस्तिष्क का वजन एक हाथी के मस्तिष्क की तुलना में 2 गुना होता है। संरचना और जटिलता के आधार पर हाथी का मस्तिष्क मनुष्य के मस्तिष्क से समानता रखता है। जैसे एक हाथी के वल्कुट कॉर्टेक्स में उतने ही न्यूरॉन तंत्रिका कोशिकाएं होते हैं जितने कि मानव मस्तिष्क में।